कितनी दर्द भरी है तेरी मेरी प्रेम कहानी। अरे भैया तुम्हें कब से क्या लो। भाई यार कोई भी रील बनाने से पहले मुंह में जो तू गुटखा चूरन खा रहा है उसको थूक कर रील बनाया कर यार। और पेट में कौन सी तेरी हलचल मच रही है कि तेरे फेस पे वो एक्सप्रेशन आ ही नहीं रहे हैं। और अपनी जिंदगी के उस 4 महीने में तूने अगर अच्छे से पढ़ाई की होती ना तो इंस्टाग्राम के ऊपर ऐसी रीलें नहीं बनानी पड़ रही होती यार। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। और हाईवे होते गाड़ी चलाने के लिए इन लोगों ने हाईवे को भी अपने अंडरटेकिंग में ले लिया है ऐसी रील बनाने के लिए यार। तौबा तौबा तौबा, सारा मूड खराब कर दिया।